सैमसंग माइक्रोवेव ओवन, इसको हम चालू करने वाले हैं अभी और चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पर आया है हमारे पास कपड़े डालेंगे इसमें हम। एक ये गीला कपड़ा है, हम डालेंगे। ठंडा है, गर्म नहीं हो रहा है। इसमें लाइट नहीं जल रहा है, लाइट जलना चाहिए। हर एक बटन काम कर रहा है क्या? ग्रिल चेक करें, ग्रिल 1 मिनट, स्टार्ट करें। देखते हैं ग्रिल गर्म होता है कि नहीं होता। हाँ, अभी हम मैग्नेट्रॉन को चेक करने वाले हैं। इस तरह से एक वायर लेना है, उसको छीलना है। कम से कम 5 वायर ज़्यादा नहीं, कम से कम 5 वायर हम लेंगे। कंफर्म करेंगे मैग्नेट्रॉन ख़राब है या उसको सप्लाई वहाँ तक आ नहीं रहा है। एक कनेक्टर को खोलने से पहले आपको डिस्चार्ज करना ज़रूरी है। कैपेसिटर चार्ज होता है हाई वोल्टेज, तो झटका लगने का चांसेस ज़्यादा है। कुछ भी करने से पहले हर चीज़ों को समझना ज़रूरी है, नहीं तो हादसे हो सकते हैं। ठीक है, हमने मैग्नेट्रॉन के कनेक्टर में हमने जंपर वायर तार लगा दिया है। अभी हम चालू करेंगे, हम स्टार्ट करेंगे। देख सकते हैं, इसका मतलब आपका मैग्नेट्रॉन ख़राब है। हमको मैग्नेट्रॉन चेंज करना है तो ओके हो जाएगा। उसको डिस्चार्ज करना बहुत ज़रूरी है।
ये इसका बल्ब है, इसका फिलामेंट टूट चुका है, देख सकते हैं ये हिल रहा है। ये चेंज करना और ये मैग्नेट्रॉन चेंज करके हम आपको दिखाएंगे, इसके बाद गर्म करके। अभी हम मैग्नेट्रॉन खोलने वाले हैं। यहाँ पे 2 स्क्रू होता है, इसको बता दें। इसको यहाँ से खोलना है, उसके बाद ये खोलना है। उसके बाद ये है मैग्नेट्रॉन जो भी ख़राब है, इसको चेंज करना है। उसके बाद हम ऊपर से गर्म करके आपको दिखाएंगे। ये है, हमने लाया है मैग्नेट्रॉन, ये है नया मैग्नेट्रॉन और ये पुराना। मगर ये नए मैग्नेट्रॉन को हमको घसना पड़ेगा, जो एक खांचा है उसमें घुसेगा नहीं, नए को घसना पड़ेगा तो ये उसमें बैठने वाला है। देख सकते हैं बहुत फ़र्क है, तो हमको यहाँ से फाइलिंग से घसना पड़ेगा, तो हम घस के फिट करने वाले हैं। आपको ऐसा फाइलिंग करना पड़ेगा। ये नया मैग्नेट्रॉन, बहुत फ़र्क है इसमें, बैठता नहीं है नया मैग्नेट्रॉन। आपको इस तरह से इसको फाइलिंग करके बैठाना पड़ेगा। ट्राई करते बैठता है क्या। नहीं घुसता है और घसना पड़ेगा इसको। ये चेक करते हैं डाल के। चला गया। बैठ गया है, देख सकते हैं। इसको घसना पड़ता है नीचे के कॉलर को, नहीं तो बैठेगा नहीं बगैर घसे। ऊपर 2 स्क्रू होता है, वो फिट करना है। उसके बाद इसको भी फिट करना पड़ता है। ये दिया गया है, जब अगर ज़्यादा गर्म होगा मैग्नेट्रॉन तो सप्लाई कट कर देगा।
बल्ब भी लगाने वाला है इसको। हम इसको चालू करने वाले हैं। देख सकते हैं, तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। गॉड ब्लेस यू।